हेलो गाइस, हमने फर्स्ट नंबर की क्लास कर लिए हैं, सेकंड नंबर की क्लास भी कर लिए, थर्ड नंबर की भी कर लिए हैं। अब हम फोर्थ क्लास की प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, चलो देखते हैं फोर्थ क्लास की प्रैक्टिस के लिए। फोर्थ क्लास स्टार्ट करते हैं अब। ठीक है, देखते हैं। सरल पूरे चलना राख जमीन मुख सामने रेस खींच रात सप्ताह महान पहिया युवा पूरा समय शुरू होते सीखा न सीखना पता खुला खेल तालिका सवारी पाया तय ले जहाज शासन रेखा सेवा मुक्त सूजना हजार पत्र लाल सूरज रोना समस्या राजा काला वहाँ वस्तु समूह क्या लाया रहना विमान चार पुराना हमारे नीला पश्चिम चलो सोना रखना लिखना कवर नाम जहाँ मक्खी पशु राज्य समानता पूर्व कहानी चेहरा हिस्सा सुना कहना नियम कमरे सीखना सकते जाना बही सेल 5 सुनना व्यस्त संख्या क्यों में पहले खाने तो नक्शा पेज वार्ता योजना प्रतीत त्वरित पास पालन मशीन मिला लिया रास्ता क्रिया
यहम तारा तारा मार्क परिवार माँ सोचा सीना नया होना चीखना जमना हमें नाव वापस वक जीवन सप्ताह चाल मिल मन प्रकाश पर पार जलना सतह बे तेजी स्कूल खेत लाना लेकिन सूखा चाहते चलाने पानी पीला सोर्स खेलना हमेशा सवाल खेलने करता क्लास कुत्ते साल सूची जीना नीचे तीन मेरे जो सच लेना यकीन केवल प्यार सुनो तीखा तस्वीर हवा विकसित नाफ। ठीक है दोस्तों, और भी आगे की क्लास देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।